ज़रा बारिश चेक करें भाई, क्या ज़बरदस्त बारिश हो रही है। ये भी बहरीन के करीब ही हैं हम लोग ना। इस आवाज़ वो ये दरिया बह रहा है सारा, जून भर के दरिया में। गाड़ी नीचे खड़ी की है, ज़रा आपको दिखाई। ये गाड़ियाँ हैं वो दोनों ना, वो करोला भी रेंट पे ली हुई है और ये अपनी गाड़ी है। ये है, ये देखें क्या माहौल हो रहा है यहाँ पे, ठंडक, ऐसे ज़बरदस्त ठंडक हो रही है।